ध्यान मान का अपमानों का छोड़ दिया जब पिहाला। ध्यान मान का अपमानों का छोड़ दिया जब पिहाला। गौरव भूला जब से कर में आया मिट्टी का प्याला। साके की अंदाज भरी झिड़की में क्या अपमान धरा। साके की अंदाज भरी झिड़की में क्या अपमान धरा। दुनिया भर की ठोकर खाकर पाई मैंने मधुशाला। दुनिया भर की ठोकर खाकर पाई है ये मधुशाला। ध्यान मान का अपमानों का, ध्यान मान का अपमानों का छोड़ दिया जब पी हाला। गौरव भूला आया कर में जब से मिट्टी का प्याला। साकी की अंदाज भरी झिड़की में क्या अपमान धरा। साकी की अंदाज भरी झिड़की में क्या अपमान धरा। दुनिया भर की ठोकर खाकर पाई मैंने मधुशाला। हाला का तो हाल ही ऐसा है कि इसके चंद घूंट सब मान अपमान भुला देते हैं। इसका अपना नशा ही इतना है कि कोई और नशा मान का, अभिमान का, गौरव का, धन दौलत का इसके आगे नहीं टिकता। और बदले में मिलती है तो बस साकी की मीठी सी झिड़की, और फिर भर देती है वो मदमस्त मेरा अमृत हाला का प्याला। उसकी डांट में भी प्रेम है, फिक्र है उसे मेरी, क्योंकि ख्याल रहा है उसे मेरा मेरी अनुपस्थिति में भी। ये मिट्टी का प्याला कुछ और नहीं, तू स्वयं है। दुनिया भर की ठोकरें खाकर इस मर्त्य लोक से विदाई का तेरा वो अंतिम घूंट है, वो अंतिम मधु की श्वास है, जिसके बाद मिट्टी की यह देह मिट्टी में मिल जाती है। मधु प्रेमी को मिल जाती है उसकी मधुशाला, और साकी बनकर खुद मृत्यु लेती है हिसाब सब तेरी हरकतों का, तेरे कर्मों का, देकर नसीहत, सुनाकर फैसला, फिर एक बार खोल देती है एक नई मधुशाला। साकी ही अंतिम सत्य है, उससे मिलना ही मोक्ष है। लेकिन याद रख, प्याले गिने हुए हैं। दे देती है वो आखिरी प्याले के साथ विदाई, फिर मिलने के वायदे के साथ। क्षीण क्षुद्र क्षण भंगुर दुर्बल मानव मिट्टी का प्याला। क्षीण क्षुद्र क्षण भंगुर दुर्बल मानव क्या मिट्टी का प्याला। भरी हुई है जिसके अंदर कटु मधु जीवन की हाला। मृत्यु बनी है निर्दय साकी, अपने शत शत कर फैला। मृत्यु बनी है निर्दय साकी, अपने शत शत कर फैला। काल प्रबल है पीने वाला, संस्कृति है यह मधुशाला। काल प्रबल है पीने वाला, संस्कृति है मधुशाला। क्षीण क्षुद्र क्षण भंगुर दुर्बल मानव मिट्टी का प्याला, भरी हुई है जिसके अंदर कटु मधु जीवन की हाला। मृत्यु बनी है निर्दय साकी,
अपने शत शत कर फैला। काल प्रबल है पीने वाला, संस्कृति है यह मधुशाला। जीवन की, संस्कृति की, पंच तत्वों की सृष्टि रूपी इस मधुशाला में तू केवल एक क्षीण, क्षुद्र, क्षण भंगुर यानी कमजोर सा, छोटा सा, क्षण भर में टूट जाने वाला मिट्टी का प्याला ही तो है। तेरे भीतर जो जीवन बसता है, जो सांसें चलती हैं, जिन्हें तू मधुर अमृत समझता है, वास्तव में वो विष है। उसकी मादकता एक छलावा है, धोखा है। उस मधु का हर घूंट मधुमय नहीं है। कट मधु, कुछ कड़वे घूंट भी हैं जीवन के, जिन्हें पीकर तुझे झोंकना पड़ता है अपने आप को एक ऐसे कर्म चक्र में जिससे तू बच नहीं सकता। मिथ्या घेर लेता है तुझे अपनी चकाचौंध में, मान की, अभिमान की, समृद्धि की, वैभव की, और तेरी आंखों पर पट्टी बंध जाती है, एक नशा सा छा जाता है। तू देख नहीं पाता कि मृत्यु ही साकी का रूप धरकर चारों ओर से अपने सौयों हजारों हाथों से तुझे अपने आगोश में लेने के लिए तैयार खड़ी है। तेरे प्याले की मधु वास्तव में प्रबल काल के गाल में जा रही है निरंतर। तू नहीं पी रहा, उसे काल पी रहा है। खाली होता जा रहा है तेरा प्याला। प्रतीक्षा में है दोनों, साकी भी, काल भी, उस दिन की जब ये मिट्टी का प्याला खाली होगा, गल कर, गिर कर टूट जाएगा और उनकी आगोश में समा जाएगा। प्याले सा बढ़ हमें किसी ने भर दी जीवन की हाला, नशा न भाया ढाला हमने ले ले कर मधु का प्याला। जब जीवन का दर्द उभरता उसे दबाते प्याले से, जगती के पहले साकी से जूझ रही है मधुशाला। जगती के पहले साकी से जूझ रही है मधुशाला। प्याले सा बढ़ हमें किसी ने भर दी जीवन की हाला, नशा न भाया ढाला हमने ले लेकर मधु का प्याला। जब जीवन का दर्द उभरता उसे दबाते प्याले से, जगती के पहले साकी से जूझ रही है मधुशाला। ये सब पहले से ही सोचा समझा खेल है। मिट्टी का एक प्याला है तू, जिसे पहले से ही भर के भेजा है जीवन की हाला से। एक नशा है जीवन भी अपने आप में, लेकिन वो आसानी से मिल जाए तो भला कब भाता है किसी को। इसलिए कभी कभी वो उस जीवन की आपाधापी से, दौड़ धूप से थक कर उससे दूर भागना चाहता है। बस हाथ में आ जाता है उसके ये मधु का मदमत्त प्याला। वो चाहता है कि क्षण भर को ये जीवन का नशा उतार दे, मदहोशी की चादर उड़ा दे, भुला दे सब गम जिंदगी के। लेकिन जिंदगी भला पीछा छोड़ती है कहीं? जीवन का दर्द दबाया तो जा सकता है इस प्याले से, लेकिन भुलाया नहीं जा सकता उसे। और जब उभरता है वो दर्द तो जिंदगी फिर लौटा लाती है अपनी ओर। एक रस्सा कशी हो रही है तेरे लिए, तुझे जीतने के लिए, जगती के लिए, तेरे अस्तित्व के लिए जूझ रहे हैं जिंदगी और मौत दोनों। जीवन की मधुशाला अपनी ओर खींच रही है और साकी की लुभावनी सूरत लिए मृत्यु इशारा कर बुला रही है अपनी ओर। अपने अंगूरों से तन में हमने भर ली है हाला, क्या कहते हो शेख नरक में हमें तपाएगी ज्वाला। तब तो मदिरा खूब खिंचेगी और पिएगा भी कोई, हम
हमें नरक की ज्वाला में भी दिख पड़ेगी मधुशाला। हमें नरक की ज्वाला में भी दिख पड़ेगी मधुशाला। अपने अंगूरों से हमने भर ली है तन में हाला। अपने अंगूरों से तन में हमने भर ली है हाला। क्या कहते हो शेख, क्या कहते हो शेख, नरक में हमें तपाएगी ज्वाला। तब तो मदिरा खूब खींचेगी और पिएगा भी कोई। हमें नरक की ज्वाला में भी दिख पड़ेगी मधुशाला। किसी को क्या दोष देना, हमारी अपनी लगाई हुई है ये अंगूर लता, जिसके फलों की हाला से भर दिया गया है हमारे जीवन का प्याला। अंगूर लता अगर कर्म है हमारा, तो उस पर फलित अंगूर के गुच्छे कर्म फल हैं, जिनके रस से लबालब है ये मिट्टी का प्याला। स्वर्ग नर्क की अब क्या सोचना, अब तो जो है वो ये प्याला है और इसमें भरी अंगूर की हाला है। शेख साहब अगर कहते हैं कि नर्क की यानी दोज़ख की आग में जलना होगा, तो भी कोई गम नहीं है। जब तपाएगी हमें वो नरक की ज्वाला भट्टी में, तो एक मैखाना वहीं खुल जाएगा। अंगूर भी हम, प्याला भी हम, मैं भी हम, मैखाना भी हम। खूब खींचेगी मदिरा, पीने वाले खींचे चले आएंगे। तो शेख साहब, दोज़ख का डर और जन्नत का ख्वाब भला कब बहका सकता है पीने वाले को, जिसे नरक की ज्वाला में भी मधुशाला ही दिखाई देती है। यम आएगा लेने जब, तब खूब चलूंगा पी हाला। यम आएगा लेने जब, तब खूब चलूंगा पी हाला। पीड़ा संकट कष्ट नरक के, क्या समझेगा मतवाला। क्रूर कठोर कुटिल कुविचारी अन्यायी, यमराजों के डंडों की जब मार पड़ेगी, आड़ करेगी मधुशाला। क्रूर कठोर कुटिल कुविचारी अन्यायी, यमराजों के डंडों की जब मार पड़ेगी, आड़ करेगी मधुशाला। यम आएगा लेने जब, तब खूब चलूंगा पी हाला। यम आएगा लेने जब, तब खूब चलूंगा पी हाला। पीड़ा संकट कष्ट नरक के, क्या समझेगा मतवाला। क्रूर कठोर कुटिल कुविचारी अन्यायी यमराजों के डंडों की जब मार पड़ेगी, आड़ करेगी मधुशाला। मधु का मतवाला प्रेमी भला मृत्यु से डरा है कभी? हाला उसके हलक से उतर गई तो फिर भला कैसी पीड़ा, कैसा संकट। जीवन की ठोकरों से भला क्या दुष्कर होंगे नरक के कष्ट, और अगर होंगे भी तो उसको भला क्या अनुभूति होगी उनकी, जिसके आगे आड़ लगा के एक सुरक्षा कवच बनकर खड़ी हो जाती है खुद मधुशाला। कुटिल कुविचारी यम की क्रूरता कठोरता, उस दंडनायक का डंडा भले ही कितने ही प्रहार कर लें, नहीं लगेगी उसकी मार उसे जिस पर मधुशाला की छत्र छाया है, जो साकी की धुन में मदमस्त है, जो जानता है कि सब उसकी अपनी बनाई मदिरा की माया है। यदि इन अधरों से दो बातें प्रेम भरी करती हाला, यदि इन खाली हाथों का जी पल भर बहलाता प्याला, हान बता तब तेरी क्या है व्यर्थ, मुझे बदनाम न कर, मेरे
टूटे दिल का है बस एक खिलौना मधुशाला, मेरे टूटे दिल का है बस एक खिलौना मधुशाला। यदि इन अधरों से दो बातें प्रेम भरी करती हाला, यदि इन खाली हाथों का जी पल भर बहलाता प्याला, हानि बता तब तेरी क्या है, व्यर्थ मुझे बदनाम न कर, मेरे टूटे दिल का है बस एक खिलौना मधुशाला। शिकायत कर रहा है जीने वाला अपने मालिक से, जिसने उसके भीतर भर तो दी जीवन की हाला, लेकिन क्यों अमृत की जगह, मधुरता की जगह विष भर दिया उस प्याले में। खाली हाथ आया था, खाली हाथ चला जाता, बस पल भर खुशी से जीकर मन बहलाकर, तेरा क्या बिगड़ जाता अगर मेरे होठों को प्रेम का अमृत बन सींच देती तेरी हाला। जबकि यह तय है कि हर दिल को टूटना है, हर आंख को रोना है, तो मेरा क्या दोष है, क्यों मैं बदनाम हूं, क्यों बाधित हूं जीवन की आग में जलने के लिए, क्यों टूटता है दिल बार बार, क्यों थमा देती है नियति हर बार खिलौना संस्कृति का मधुशाला का। याद न आए दुखमय जीवन इससे पी लेता हाला, जग चिंताओं से रहने को मुक्त उठा लेता प्याला, शौक साध के और स्वाद के हेतु पिया जग करता है, पर मैं वह रोगी हूँ जिसकी एक दवा है मधुशाला, पर मैं वह रोगी हूँ जिसकी एक दवा है मधुशाला। याद न आए दुखमय जीवन इससे पी लेता हाला, जग चिंताओं से रहने को मुक्त उठा लेता प्याला, शौक साध के और स्वाद के हेतु पिया जग करता है, पर मैं वह रोगी हूं जिसकी एक दवा है मधुशाला। 100 रोगों की एकमात्र दवा है मधुशाला। कोई जीवन से भागने के लिए इसे पीता है, कोई जीवन के दुख को भूल जाने के लिए इसे पीता है, कोई संसार की चिंताओं से मुक्त रहने के लिए, तो कोई शौक के लिए पीता है, कोई स्वाद लेकर और कोई साध के निश्चय पूर्वक तृप्ति के लिए सोच समझ के पीता है। लेकिन मेरा रोग तो स्वयं जीवन है, भाग रहा है मुझसे दूर, जीवन की मृग तृष्णा है, जिसकी दवा, जिसकी तृप्ति केवल मधुशाला ही दे सकती है। सच ही तो है, हर जीने वाला यही सोचकर आता है कि वो यहाँ सदा के लिए आया है और इस जीवन की मधुशाला में मन उसका रम जाता है। लेकिन जब साकी का असली चेहरा दिखाई देता है तो दिल टूट जाता है और साथ ही टूट जाता है उसका संसार रूपी खिलौना, क्योंकि यही संसार, यही मधुशाला उसका दर्द भी है और उसकी दवा भी।